प्रेगनेंसी में सर्दी खांसी कितनी कॉमन है और ये क्यों होती है। दरअसल प्रेगनेंसी अगर आप बायोलॉजी की उससे देखें तो प्रेगनेंसी एक इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज कंडीशन है। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज का मतलब है कि क्योंकि फीटस जो होता है, एम्ब्रियो जो होता है, उसमें मैटरनल कंपोनेंट के साथ पैटर्नल स्पर्म भी आता है, तो एक फॉरेन एंटीजन होता है और उस फॉरेन एंटीजन को एक्सेप्ट करने के लिए बॉडी को अपनी इम्यूनिटी डाउन करनी पड़ती है। इसलिए प्रेगनेंसी में रूटीन तौर पर इम्यूनिटी डाउन होती है। इसलिए प्रेगनेंसी में कोई भी प्रकार के इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा कॉमन होते हैं और उसमें साल में हमारे 3 बार 4 बार जो फ्लू का वायरल इन्फेक्शन का जो सीजन चलता है, जैसे अक्टूबर से फरवरी तक, सितंबर से फरवरी तक, उसमें प्रेगनेंसी में बहुत सारे लोगों को सर्दी खांसी जुकाम ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर एक नॉर्मल आदमी को साल में 2